नमस्कार दोस्तों, मैं हूं चेतन पटेल और आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल ऑनलाइन ट्रिक्स एंड ऑफर्स। दोस्तों, सैमसंग ने एक और मॉडल लॉन्च कर दिया है अपने ए सीरीज़ के अंदर A20। सैमसंग गैलेक्सी A50 लॉन्च हो चुका है, A10 लॉन्च हो चुका है, A30 लॉन्च हो चुका है। उसके बाद सैमसंग ने एक और मॉडल लॉन्च कर दिया है अपने मार्केट के अंदर A20, जो काफ़ी धमाल मचा रहा है और काफ़ी अच्छा मॉडल लॉन्च किया है कंपनी ने। तो इसके सारे स्पेसिफिकेशन के बारे में बात करने वाले हैं, इसका अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो दोस्तों, समय निकालते वीडियो स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं आपके लाट रहता हूँ। तो दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, इसकी डिस्प्ले की बात करेंगे तो आपको यहाँ पे मिलेगा इन्फिनिटी 6.4 इंच का HD+ डिस्प्ले। हाँ दोस्तों, ये इन्फिनिटी डिस्प्ले आपको यहाँ पे मिलने वाला है। और कैमरा की बात करेंगे तो आपको यहाँ पे डुअल कैमरा मिलने वाला है। रियर कैमरा आपको यहाँ पे 13 मेगापिक्सल प्लस 5 मेगापिक्सल मिलेगा। और फ्रंट कैमरा की बात करेंगे तो यहाँ पे 8 मेगापिक्सल आपको फ्रंट कैमरा मिलेगा। बैटरी इसका ज़बरदस्त दिया गया है। बैटरी 4000 mAh का बैटरी आपको यहाँ पे मिलेगा फुल टॉक टाइम के साथ, यानी बैटरी लंबा चलने वाला है। और मेमोरी आपको यहाँ पे मिलेगी 3 GB रैम और 32 GB इनबिल्ट। एक्सपेंडेबल आप 512 GB तक इसकी कर सकते हो। 512 का मेमोरी कार्ड आप आसानी से इसके अंदर चला सकते हो। प्रोसेसर की बात करेंगे तो सैमसंग का खुद का एक्सोनस प्रोसेसर आपको 7884 का ऑक्टा कोर प्रोसेसर आपको यहाँ पे मिलेगा। ओएस उसके अंदर एंड्रॉयड पाई का वर्जन दिया गया है, वो भी सैमसंग वन UI के साथ। ड्यूल कैमरा, रियर फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको यहाँ पे दी गया है। आपको फिंगरप्रिंट सेंसर भी आपको यहाँ पे मिलने वाला है। तो काफ़ी अच्छा फंक्शन फीचर्स है इस मॉडल के और काफ़ी अच्छी उम्मीद है इसके। और इसकी प्राइस की बात करेंगे तो आपको यहाँ पे 12,500 इसकी प्राइस रखी गई है। तो 12,500 के अंदर आपको ये सारे फंक्शन फीचर्स मिल जाते हैं। तो दोस्तों, ये अच्छी प्राइस है और बेस्ट प्राइस है। तो दोस्तों, वीडियो को कंटिन्यू करते हैं।